तो देखो आज हमारे शहर में पता नहीं क्यों काफी ज्यादा गर्मी हो रही है और इसी गर्मी में घर के पंखे भी गर्म हवा दे रहे हैं। इसीलिए मेरे दिमाग में एक ख्याल आया कि क्यों ना आज बीच की साइड पे नहाने चला जाए। वैसे मेरे घर पे भी स्विमिंग पूल है पर इसका पानी काफी ज्यादा गर्म है, तो चलो बीच पे चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इंडिया से वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो। देखते हमारे कितने भाई इंडिया से वीडियो को देख रहे हैं। तो गाइस मैप निकाल लेके बीच पे पहुंचने वाला था, तभी मेरी कार का ब्रेक फेल हो जाता है और फिर मैं कार से जंप कर देता हूँ एंड मेरी कार समुद्र में चली जाती है और मैं काफी ज्यादा सैड हो जाता हूँ। तभी मेरे सामने एक परी आती है और वो मुझे एक सुपर कार देती है और मुझसे पूछती है कि क्या ये कार तुम्हारी है। और यार ये सुपर कार तो काफी ज्यादा गजब की थी, इसलिए मैं बिना कुछ बोले उस कार को लेके वहाँ से भाग जाता हूँ।